नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैंने आपसे पहले भी बताया था कि एसएससी, सीजीएल और सीएचएसएल की टाइपिंग जून के मंथ में होने वाली थी, लेकिन आप में से काफ़ी लोग ऐसे थे जो क्वेश्चन रेज कर रहे थे कि सर ऐसा होगा या नहीं होगा और क्यों होगा। आप लोग इस चीज़ का कंफर्मेशन मांग रहे थे कि ऐसा मतलब कि आप किस बिहाफ पे ऐसा कह सकते हैं। और डेफिनेटली मैं आपको इन्फॉर्मेशन जो भी प्रोवाइड करता हूँ वो कहीं ना कहीं ऑथेंटिक होती है, तो ही मैं आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूँ, वरना मैं आपको क्लियरली बोल देता हूँ कि मेरे को इस बारे में कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं है। और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ वो आरटीआई का रिप्लाई और वो स्क्रीनशॉट जो जो कि इंडिविजुअल ने पोस्ट किया था, आरटीआई लगाई थी और ये डेट्स कंफर्म की हैं कि किस डेट को सीजीएल और सीएचएसएल 2017 के स्किल टेस्ट और डीसेट की जो एग्जामिनेशन है या स्किल टेस्ट जो कंडक्ट होना है वो किन डेट को होना है। तो मैं आपको सीधा ले चलता हूँ स्क्रीनशॉट पर। वो एक जो स्क्रीनशॉट रिलीज़ हुआ है, इसको आप चेक कर सकते हैं, तो ये आपको गूगल पर भी मिल जाएगा आसानी से, और अगर आप सोशली एक्टिव हैं तो और साइट्स पर भी ये इजीली अवेलेबल है। मैं आपको ये प्रोवाइड कर रहा हूँ अभी अर्जेंटली, तो तुरंत मैं आपको ले चलता हूँ उस वीडियो पर और दिखाता हूँ आपको डेट्स कौन सी हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि ये एक स्क्रीनशॉट है जो जो कि RTI online.gov.in है, और ये ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन है। ये आरटीआई किसी इंडिविजुअल ने यहाँ पे फाइल करी थी, और जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि जो डिटेल्स हैं वो यहाँ पे फर्निश कर दी गई हैं, हटा दी गई हैं, और डेट ऑफ फाइलिंग इन्होंने 30th ऑफ जो डेट है उसी को फाइल कर दी थी, और आपका विद इन 1 डे ही रिप्लाई कर दिया गया है, क्योंकि अ, ये मैटर कहीं ना कहीं ज़्यादा एग्रीगेटेड था इसलिए। और इसके रिगार्डिंग एक ऑफिशियल नोटिस भी बहुत जल्द साइट पर आपको मिल जाएगा। आप देख सकते हैं कि डेट जो यहाँ पे दिया गया है, जो पॉइंट दिए गए हैं, स्किल टेस्ट फॉर सीजीएल 2017 इज शेड्यूल्ड फ्रॉम 16/6 to 27/6 एंड 14/7/2019 टू 31/7/2019। अब यहाँ पर ये बात देखने वाली बात रहेगी कि 16 से लेकर 27 तक ये सिर्फ सीजीएल कंप्लीट हो जाएगा। अगर ऐसा रहता है कि ये सिर्फ सीजीएल की डेट्स हैं, तो ये वाली जो डेट्स हैं बाद वाली, ये कंफर्म है कि ये सीएचएसएल की डेट्स हैं। देखने वाली बात ये रहेगी कि क्या एसएससी और टीसीएस मिलकर इतने अरेंजमेंट कर पाते हैं कि जो फर्स्ट की ये डेट्स दी गई हैं, फर्स्ट जो जून में ये डेट्स दी गई हैं, यहाँ पर सीजीएल को कम्प्लीटली कंप्लीट कर दे, उसके स्किल टेस्ट का प्रोसेस पूरा कंप्लीट कर दे, और जो ये दूसरा है जो कि जुलाई के मंथ में यहाँ पर सीएचएसएल की होने की संभावनाएं बताई जा रही हैं। अगर टीसीएस और एसएससी इस चीज़ को कंप्लीट नहीं कर पाते, तो हो सकता है कि ये कुछ जो स्टूडेंट्स बच जाते हैं, उनका जो स्किल टेस्ट होगा वो 14 जुलाई में चला जाएगा। लेकिन ऐस इस बात के कयास बहुत कम लगाए जा रहे हैं, और जो बेसिक इन्फॉर्मेशन यहाँ पर निकल कर आ रही है वो यही आ रही है कि 16 से लेकर 27 के बीच में आपका जो है फर्स्ट मंथ में ये सीजीएल 2017 का स्किल टेस्ट कंप्लीट हो जाएगा, और जो दूसरा है यहाँ पर ये आपका सीएचएसएल का जो 2017 का स्किल टेस्ट डीसेट, और जिनका भी जिस तरीके की भी टाइपिंग के लिए कॉल किया जाएगा वो बताया गया है। और इन्हीं के बीच में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो जाएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, काफ़ी स्विफ्ट ये प्रोसेस रहता है और काफ़ी जल्दी इस चीज़ को ख़त्म कर दिया जाता है। तो ये आरटीआई रिप्लाई आप देख सकते हैं कि दिया गया है, और यहाँ पे नोडल ऑफिसर वगैरह डिटेल्स भी दी गई हैं एसएससी की तरफ से, और आप सब इस चीज़ को देख सकते हैं। तो आप प्लीज़, जो भी लोग नेगेटिव कमेंट्स करते हैं और ये कहते हैं कि सर कि जो भी इंफॉर्मेशन मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ वो गलत होती है, तो प्लीज़ आप थोड़ा सा सोच समझ के थोड़ा बात कीजिएगा। अगर इन्फॉर्मेशन ऑथेंटिक नहीं होगी तो डेफिनेटली मैं आपको वो चीज़ नहीं प्रोवाइड करूँगा, और अगर प्रोवाइड करता भी हूँ तो एक तरीके से वो अवेयरनेस ही होगी, एक प्रिकॉशनरी, मैं ये कहूँ कि वार्निंग ही होगा आपके लिए। आप उसे सीरियसली लें ना लें वो आप बिल्कुल आपके ऊपर डिपेंड है। इस चीज़ को भी ये एक ऑथेंटिक सोर्स है, तो आप अगर जो भी लोग हैं वो अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं। अगर आपने सीजीएल 2018 की तैयारी, मतलब सीजन 2018 में आपका एग्ज़ाम नहीं है, तो बने रहिए हमारे साथ और शेयर कीजिए इस वीडियो को, ताकि सभी लोग, जो भी आपके रिलेटिव्स, फ्रेंड्स, या जो भी फैमिली मेम्बर्स, या फिर जो भी सोशल लिंक्स आपके हैं, ग्रुप्स हैं, व्हाट्सएप ग्रुप्स, फेसबुक, टेलीग्राम, जहाँ पर भी आप एक्टिव हैं, तो सभी को इस बारे में पता चले, और कोई भी इस चीज़ से अनअवेयर ना रहे कि तुरंत बाद ही आपका जो एसएससी के 2018 के प्रीलिम्स के तुरंत बाद ही आपका 17 का स्किल टेस्ट होगा, और जो ये बाद में दूसरा गैप दिया गया है यहाँ पर आपका सीएचएसएल का स्किल टेस्ट होगा। थैंक्स अ लॉट, बने रहिए हमारे साथ।
आरटीआई रिप्लाई देखने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो भी लोग एसएससी के डिस्क्रिप्टिव सॉरी डीसेट के एग्ज़ाम या टाइपिंग टेस्ट की जिसकी भी तैयारी कर रहे हैं, जो भी स्किल टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं, वो लोग हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके चेक कर सकते हैं। काफ़ी डिटेल्ड रिव्यू और यह कहें कि इन एग्ज़ाम एक्सपीरियंस के बारे में वीडियोस अपलोड कर ऑलरेडी कर दी गई हैं इस चैनल पर। तो आप लोग ज़रूर एक बार उन वीडियोस के थ्रू जाइए और आप जान पाएंगे कि किस तरीके से आपका स्किल टेस्ट रहता है और कैसे आपकी डीवी कंडक्ट की जाती है। बिल्कुल एकदम इस तरीके से आपको बताया गया है कि बिल्कुल भी आपको ऐसा ना लगे कि आप जब टाइपिंग टेस्ट देने जाएं या डीवी पर जाएं तो बिल्कुल भी पैनिक ना करें और आपको ऑलरेडी पहले से ही पता हो कि किस तरीके से आपकी डीवी होगी और किस तरीके से आपको स्किल टेस्ट अटेम्प्ट करना है। तो अब चलते हैं आगे।